हेलो यार, मेरा नाम है हर्षित और आज वाली वीडियो के अंदर मैं रूबिक्स क्यूब को सॉल्व करने वाला हूँ इस पानी के अंदर यार। तो स्क्रैम्बल करते हैं क्यूब को और जल्दी से इस वीडियो को भी शुरू करते हैं। बट सबसे पहले स्क्रैम्बल करते हैं। रूबिक्स क्यूब पूरी स्क्रैम्बल हो चुकी है और अब इसे इस पानी के अंदर सॉल्व करते हैं। 1 2 3 2 और फाइनली यार हमारी रूबिक्स क्यूब पूरी सॉल्व हो चुकी है इस पानी के अंदर यार। तो यार आज वाली वीडियो तो यही एंड करते हैं। इस वीडियो तो आप लोग जल्दी से जाके एक लाइक करना मत भूलना और आज वाली वीडियो आप सभी को कैसी लगी वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो यहाँ पे जो सब्सक्राइब वाला बटन आ रहा हो तो जल्दी से सब्सक्राइब करना और मिलता है अगली वीडियो में यार।